नाजरीन, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। फोर्थ सेक्शन इस वक्त चल रहा है। फोर्थ सेक्शन का पहला बच्चा जो है हम बुलवाने वाले हैं। अभी मैं नाम जो है वो इसका अनाउंस करता हूँ। यहाँ पर है जी पहले ज़ुबैर यूसुफ वल्द मोहम्मद यूसुफ। ज़ुबैर यूसुफ आ जाए आप, अगर जो है वो रेडी हैं तो शाबाश। आज एक बुक्स दे दें मुझे। वेरी गुड। पहला टेस्ट है आपका भी बेटा। होम रो है आपकी? जी सर। अच्छा, रेडी हैं? यस सर। ठीक है, शाबाश। आप से एक क्वेश्चन कर दूं मैं? यस सर। छोटा सा। मुझे ये बता दें कि एप्पल कंपनी ने अपना पहला कंप्यूटर कब लॉन्च किया? सर 1975 में एप्पल नामी कंपनी ने अपना कंप्यूटर लॉन्च किया। वेरी गुड, वेरी गुड, शाबाश ज़ुबैर, आपकी तैयारी है इसका मतलब है। ठीक है बेटा, अगर आप रेडी हैं तो फिर बैठ जाएं और जो है वो अपनी टाइपिंग जो है वो दिखाएं। क्या आपकी हफ्ते भर की परफॉर्मेंस रही है? शाबाश। लॉन्ग पे जो है वो ये होगा टेस्ट आपका, सिर्फ लॉन्ग पे, और इसी के दौरान हम देख लेंगे। शाबाश, शुरू करें। बच्चों ये आवाज़ कम करें, साथ वाले रूम से आवाज़ कम करवाएं, ये जो चल रहे हैं। सुन, पर्दी तरफ चले जाएं, दरवाजे की तरफ, उधर से। शाबाश ज़ुबैर, बेहतर कर रहे हो। वेरी गुड, पहले से तो बेहतर लग रहे हो। शाबाश शाबाश। आखिरी स्कोर आप दें बगैर किसी हेसिटेशन के, जो है वो मुकम्मल करें अपना बोर्ड। अच्छा जी, शाबाश शाबाश। 33। अच्छा, स्कोर तो बताएं, चांस आपको दे देंगे, कोई बात नहीं, लेकिन चांस की ज़रूरत नहीं है बेटा। शुरू वाले टेस्ट हैं, अभी हिम्मत करें। अभी जो है वो पहला टेस्ट है कि मुझे स्कोर बोल दे खबर कैफ आप। 33 वर्ड पर मिनट, 33 वर्ड पर मिनट। और आपने गलतियाँ कितनी की हैं और ठीक कितनी की हैं? बेटा नहीं हो सकता, चांस यहाँ पर नहीं हो सकता, सॉरी। एक हफ्ता जो है वो आपको चांसेस दिए गए हैं। 37 गलतियाँ सारी करेक्ट की हैं। टोटल टाइम आपने लगाया है 1 मिनट 50 सेकंड। खैर, इस पर बात करते हैं बेटा। इस पर 27 गलतियाँ हैं। हाँ, 27 गलतियाँ हैं। सर 1 मिनट लगेगा सर। अभी आप इसको जो है वो नोट करवाएं बेटा। अभी आप चले जाएं। ठीक है, थैंक यू, थैंक यू। शाबाश।